रहता है। ये परफेक्ट इसके अंदर टाइट नहीं होता है। बाइक में हैंडल से खट खट का साउंड आ रहा है, इसके लेकर हमने बाइक में आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खजोली। हमारा वर्कशॉप है टू व्हीलर मल्टी ब्रांड सर्विस सेंटर बिहार के मधुबनी जिला में खजोली प्रखंड में। और यह है मेरे पास टीवीएस कंपनी का अपाची आरटीआर 180 बाइक, चाहे आपके पास अपाची आरटीआर 180 या 160 2 भी मॉडल है या फिर 4 भी है, इनसे कोई डिफरेंट है। बट अपाची बाइक में खास के ज्यादातर कस्टमर का जो प्रॉब्लम है वो है बाइक का हैंडल का। सबसे मुझे ज्यादा कमेंट आती है कि भैया अपाची बाइक में हैंडल से खट खट का साउंड आ रहा है, इसके लेकर हमने बाइक का हैंडल बुलडे से रिप्लेस करवा ली, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हुआ। इसका प्रॉब्लम क्या है भाई? आप लोग प्रॉब्लम को अच्छा से चेकअप नहीं करते, इंस्पेक्शन नहीं करते, जिसके लेकर आप लोग को एग्जैक्ट प्रॉब्लम के बारे में पता नहीं चलता है। तो आप लोग नॉलेजेबल कंटेंट के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है यार, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। अपने दोस्त फ्रेंड के पास वीडियो जरूर से अभी शेयर कर दीजिए, शेयर बटन को दबा के, क्योंकि आपके दोस्त फ्रेंड्स भी काफी परेशान होगा, आपके रिश्तेदार परेशान होगा कि भाई हैंडल से साउंड आ रहा है, अभी बाइक मत लेकर जा, सर्विस नहीं करवाए। उनके लिए वीडियो काफी काम आने वाला है। तो आप लोग सर्विस वर्विस करवा के काफी हो जाते हैं डेडिकेट परेशान, फिर भी बाइक में साउंड रह जाता है। आप लोग कहते हैं भाई ये क्या पैसा लग गया, इतना पैसा लगा दिया बाइक में लेकिन प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हुआ। तो आपने सही वीडियो को देख रहे तो वीडियो में अंत तक मिले। सबसे पहले बात करें, कभी भी हम मैकेनिक के पास जाते हैं बाइक को बोले टेस्ट ड्राइव लेने के लिए, टेस्ट ड्राइव लेकर आए तब उनको एक बार पूछे कि बाइक के अंदर प्रॉब्लम क्या है। अगर वो कुछ भी नहीं बतलाए तब आप बतलाए कि मेरे बाइक में ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है, थोड़ा दूर चलाने की वजह से बाइक में कोई प्रॉब्लम मैकेनिक को पता नहीं चल पाया होगा। आप लोग बाइक को ज्यादा ड्राइव करते हैं, बाइक के साथ आप समय ज्यादा स्पेंड करते हैं, इसलिए आपको पता होना जरूरी है कि बाइक के अंदर कौन प्रॉब्लम हो सकता है। बट आप एक बार मैकेनिक से सजेस्ट ले सकते हैं। उसके बाद हम बात कर ले तो बाइक में हैंडल बोल्डेसर बदल दिए फिर भी साउंड रिमूव नहीं है, तो उस टाइम आपको फ्रंट से एक बार सबसे पहले काम यह है बाइक कट्टी। अभी हम पार्ट बाय पार्ट हैंडल को ओपन किया है, लेकिन हैंडल का तो बोल्डेसर का बैन बजा पड़ा था, बोल्डेसर टूट फूट गया था, क्योंकि कस्टमर कह रहा था कि भाई हैंडल से साउंड आ रहा है, बोल्डेसर बदला लेते फिर भी साउंड रिमूव नहीं होता, क्यों हम बार बार मैकेनिक का चक्कर लाए, क्यों बोल्डेसर बार बार बदले। जब हैंडल ओपन करवाते हैं बोल रहा बोल्डेसर खराब है, बोल्डेसर डाल दिए, साउंड जस का तस रह जाता है, साउंड रिमूव नहीं होता है। सबसे पहले यह है बाइक का टी, और टी के अंदर में यहाँ पे लगा रहता है सॉकर, और सॉकर के ऊपर से एक लगा रहता है इस तरह से टी प्लेट, जो कि आ गया टी प्लेट। इसको थोड़ा कस के अंदर दबाते हैं, रहता है एक ऊपर से इस तरह से नट लगा रहता है। तो कभी भी आप लोग के बाइक में बार बार हैंडल से साउंड आ रहा है, आप हैंडल से परेशान हो गए, उस टाइम आपको सबसे पहले नट ओपन करना है एंड इसके नीचे वाला इस वाशर को। भाई हाथ थोड़ा गंदा है क्योंकि मैकेनिक का काम है, तो थोड़ा बहुत हाथ गंदा होगा, इससे कोई डिफरेंट नहीं। बट मैं जो सजेस्ट कर रहा हूँ ना प्रॉब्लम, वो परफेक्ट प्रॉब्लम है भाई, कोई चीज नहीं लगे, ग्रीस मोबिल लगा है। और देखिए टी प्लेट को यहाँ पे परफेक्ट थोड़ा अंदर की तरफ सेटिंग किया, और ये देखिए अभी आगे पीछे हो रहा है, थोड़ा यहाँ पे नजदीक से दिख लो। देखिए मैं देखिए जो भी प्रॉब्लम दिखलाता हूँ आप लोगों को सटीक दिखलाता हूँ। देखिए यहाँ पे टी प्लेट थोड़ा आगे पीछे हो रहा है, और ये देखिए टी प्लेट थोड़ा आगे पीछे हो रहा है। यहाँ पे देखिए इसके अंदर में क्या लगा है, एक यहाँ पे बूस्ट। तो यही प्रॉब्लम यहाँ पे आ जाता है, बोल्डेसर बदल देते हैं लेकिन खटखट का जो साउंड रिमूव नहीं होता वो रहता है साउंड इस टी प्लेट का। देखिए इसमें साइड प्ले भी है और ये सेंटर प्ले भी काफी ज्यादा आगे है। तो मेन जो साउंड आने का रीजन है वो बूस्ट ढीला हो जाता है। अब आपको हम टी प्लेट से थोड़ा हम टी से टी प्लेट को बाहर निकाल के दिखलाते हैं। ये प्लेट है नॉर्मल एल्यूमिनियम का कस्कूट का बना रहता है, लेकिन इसमें जो बूस्ट लगा है ये लोहा का रहता है और मेटल के अंदर जाम क्या रहता है। कुछ दिन के बाद अचानक कोई गड्ढा या ब्रेकर तरपने की वजह से बाइक का ये बूस्ट जो है ना हैंडल ढीला पड़ जाता है, और इसी की वजह से झरझर झरझर का साउंड आते रहता है। ये परफेक्ट इसके अंदर टाइट नहीं होता है। हम लोग जब बाइक का मेन नट को टाइट कर देते हैं तो उस टाइम बूस्ट टाइट हो जाता है, लेकिन प्लेट ढीला ही रह जाता है। इसके वजह से हैंडल से खट खट कट कुट का नोज आते रहता है। अगर आप लोग के बाइक में बार बार हैंडल से साउंड आ रहा है, हैंडल से आप काफी डेडिकेट हो चुके हैं, उस टाइम आपको एक बार मैकेनिक को पास जाना है और हैंडल को फाइनल यानी मेन नट को ओपन करवा के प्लेट को आप आगे पीछे करके इस बूस्ट को चेकअप कीजिए। और ये है मेरे पास देखिए ब्रांड न्यू प्लेट, जिसका प्राइस 9,950 रुपया है, 942 रुपया इसका प्राइस है, और ये इसका पार्ट नंबर है। टी प्लेट है, टी प्लेट ये देखिए परफेक्ट से इसके अंदर का बूस्ट प्रॉपर जाम है और इसके अंदर का बूस्ट परफेक्ट ढीला हो गया है। तो अभी इस प्लेट को हम इसके अंदर देखिए सेटिंग करते हैं, प्रॉपर सेटिंग करते हैं। अब देखिए इसको कितना भी आगे पीछे कर रहे हैं, देखिए अब ये टी के पास ही हो, देखिए इसको वैसे आगे पीछे करे कुछ भी नहीं हो रहा है, देखिए कुछ भी आगे पीछे होने का नाम नहीं ले रहा है। लेकिन इसी प्लेट को अगर यहाँ पे रख के इसको आगे पीछे करेंगे, देखिए इसका बूस्ट आगे पीछे हो रहा है। तो मेन जो हैंडल में साउंड आता है ज्यादातर वो इस बूस्ट जो है टी प्लेट का बूस्ट ढीला होने की वजह से हैंडल में बार बार साउंड आ रहा है। तो अगर आप लोगों के बाइक भी हैंडल साउंड से काफी डेडिकेट हो गए, परेशान हो गया, बार बार बोल्डेसर खराब हो रहा है, उस टाइम आपको एक बार टी प्लेट को चेकअप करना है। टी प्लेट परफेक्ट सही है तो दूसरा पार्ट आपको ये चेकअप करना है कि कभी भी ऊपर वाला बोल्डेसर टाइट होना चाहिए। अगर ढीला है
तो इसको आप इस तरह से अच्छा से पंच करके बोल्डेसर डालिए, 100% साउंड हैंडल का रिमूव होगा, जल्दी साउंड नहीं आएगा। उसके बाद भी साउंड रिमूव नहीं हो रहा है तो आप एक बार हमें कमेंट कीजिए, और इंस्टाग्राम से नहीं जुड़ा तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट अप टू डेट का नोटिफिकेशन इंस्टा पे ज्यादा हम रील्स के माध्यम से अपलोड करते हैं। तो आप इंस्टाग्राम पे फटाफट से फॉलो कीजिए और कमेंट कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।